हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और स्वागत है आपका ओला वाली वीडियो में आज फिर। और मैं चाहूँगा कि मेन वीडियो पे जाने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें। और सब्सक्रिप्शन ऐसा वैसा नहीं, आपको मेरे हिसाब से मज़े आते होंगे आपको इस चैनल पे बने रहने पर, क्योंकि आपको ओला की नई नई इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलती हैं। और आज का वीडियो है ओला के मोटर नॉइज़ पर, जो कि मैं पहले बात कर चुका हूँ कई वीडियोज़ में। लेकिन मेरे को जो ऑब्जर्वेशन लगा है, जो मैंने ऑब्जर्व किया है कि अगर जैसे बिल्कुल गर्मी और सूखा रहता है ना, तब तो मोटर मेरी आवाज़ करती है। लेकिन थोड़ी बहुत नमी वगैरह और ठंड वगैरह ये रहती है ना, जैसे बारिश का मौसम है या फिर ठंड में, तो मोटर में से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आती है। जो नॉर्मल जो वाइब्रेशन है बस वो निकलता है, वो भी वाइब्रेशन नॉइज़ के थ्रू निकलता है। और ऐसा कुछ अदर ऑड साउंड नहीं आता है कि आपको जो बर्दाश्त न हो। मतलब कि मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे सूखी गर्मियाँ पड़ती है ना, तब तो आपके नॉइज़ आती है मोटर में से। और जब गीलापन या फिर बारिश रहती है, गीली होती रहती है स्कूटर, या फिर सर्दियों में जैसे ओस नमी बनी रहती है वातावरण में, तब मोटर की बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं आती है। नॉर्मल जो चलती है वो साउंड आता है। तो आप सोच सकते हैं कि नमी में ठीक काम करती है। वैसे रेंज पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन नमी में इसका नॉइज़ बिल्कुल रिड्यूस हो जाता है। और जो इसका सूखा रहता है उसमें थोड़ा सा नॉइज़ ज़्यादा करती है। तो अगर आपको ये ऑब्जर्वेशन अगर अच्छा लगा हो या फिर ये एक्चुअलिटी हो आपके साथ भी, तो कमेंट में ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।